आखिर एक लाइटनिंग कैरियर क्या होता है? दुनिया में ज्यादातर बड़े देश अपनी नेवी में एयरक्राफ्ट कैरियर्स का इस्तेमाल करते हैं। इनकी मदद से दुनिया के किसी भी एरिया में समुद्र में एयरक्राफ्ट्स ले जाए जा सकते हैं, क्योंकि हर एक कैरियर पर 40 से 70 फाइटर जेट्स होते हैं। इसकी मदद से आसानी से एयर सुपीरियरिटी प्राप्त की जा सकती है। इसी चीज का एक सस्ता और तेज ऑप्शन यूएसए ने तैयार किया है, जिसे कि लाइटनिंग कैरियर कहा जाता है। ये आम एयरक्राफ्ट कैरियर से साइज में काफी छोटे होते हैं। जहां नॉर्मल एयरक्राफ्ट कैरियर्स 1 लाख टन तक हो सकते हैं, इनकी साइज केवल 40,000 टन के आसपास होती है और क्रू भी कम होता है। इनके साथ एक्स्ट्रा सपोर्टिंग शिप्स के चलने की भी जरूरत नहीं होती है, जिसकी वजह से ये फास्ट मूविंग बनते हैं। यूएसए के पास में ऑलरेडी ऐसे 7 कैरियर्स अवेलेबल हैं।